Hello children, how are you all? Hope you all are fine at home. Today here we discuss sound of A. Okay, sound of A. Vowel sound of A. As you know, A, E, I, O, U, these are vowels and remaining other letters of alphabet are consonant, right? So here we discuss, so first vowel A, okay, sound of A, first vowel sound of A, okay. A का साउंड क्या होता है? A का साउंड ए, A का साउंड क्या होता है? ए, ओके. Sound of B, B. Sound of A. Sound of T, T. B, A, T. Bat, right? B, A, T. Bat, right? Okay. Next, R. Sound of R, R. Sound of R, R. A, T. Rat, R, A, T. Rat, M, A, T. Mat, M, A, T. Mat, okay. Next is D, A, M. Dam, D, A, M. Dam, yes. F, A, N. Fan, F, A, N. Fan. K, A, N. Can, okay. K, A, N. Can. F, A, T. Fat. K, A, T. Cat. J, A, M. Jam. Okay. Now we again read. Okay. B, A, T. Bat. R, A, T. Rat. M, A, T. Mat. D. D का साउंड क्या होता है? ड. ड, ए, म. डैम. फ, ए, न. फैन. क, ए, न. कैन. फ, ए, ट. फैट. क, ए, ट. कैट. व्हाट इज दिस? जे. जे का साउंड क्या होता है? ज. ज, ए, म. Jam. Yes. Now let's come to the next. Next is long sound of A. What is long sound of A? Yes. यहाँ पे हम देख रहे हैं long sound of A. Okay. जो यहाँ पे हमारा ये पेयर दिख रहा है आप लोगों को, पेयर दिख रहा है, ए वाई का पेयर है एक, जिसका साउंड क्या होता है? ए. ओके. ए, ए वाई, ये पेयर आपको दिख रहा है ए वाई का, इसका साउंड क्या होता है? ए. ओके. प, ए, पे. ओके. ऐसे ही नेक्स्ट देखते हैं. ड, ए. ए वाई का साउंड क्या होता है? ए. सो ड, ए, डे. ओके. स, एस का साउंड क्या होता है? स. एस का साउंड क्या होता है? स. ओके. स, ए, से. स, ए, से. ओके. ऐसे ही नेक्स्ट देखते हैं. क, ल, ए, क्ले.
ल ए क्ले, ओके, प ल ए प्ले, ओके। ऐसे ही हमने क्या देखा, जहां पे भी हमारा ए वाई, ये जो ए वाई का पेयर था, इसका साउंड क्या निकल रहा था, ए, ओके। ऐसे ही हम नेक्स्ट अगेन रीड करते हैं, प ए पे, ड ए डे, स ए से, क ल ए क्ले, प ल ए प्ले, ओके। ऐसे ही हम इसमें देखते हैं, इसमें ये आपको ए आई दिख रहा है, इसका साउंड क्या होता है, ए, इसका साउंड क्या होता है, ए, ओके। ए आई, ये जो आपको पेयर ए आई का दिख रहा है, इसका साउंड क्या होता है, ए, ओके। सो लेट्स रीड, ट र ए न, ट्रेन, ओके, ट र ए न, ट्रेन, यस। ऐसे ही नेक्स्ट देखते हैं, ब र ए न, ब्रेन, ब र ए न, ब्रेन, ब्र ए न, ब्रेन, राइट। ऐसे ही नेक्स्ट देखते हैं, प ए आई, जो ये पेयर आपको ए आई का दिख रहा है, इसका साउंड क्या होता है, ए, ओके। प ए न, पेन, पे न, पेन, यस। र ए न, रैन, र ए न, रैन, ओके। आपने देखा यहाँ पे हमें ए आई का पेयर दिख रहा था, उसका साउंड हमारा क्या निकला, ए, ओके। ऐसे ही हम अगेन रीड करते हैं इसी को, ट र ए न, ट्रेन, ओके, ब र ए न, ब्रेन, ओके, प ए न, पेन, र ए न, रैन, ओके। ऐसे ही हम अपना नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, ये जो फर्स्ट लेटर क्या है, ए, वोवेल। फर्स्ट लेटर हमारा क्या है, ए, वोवेल, एंड वोवेल के बाद कॉन्सोनेंट, एंड कॉन्सोनेंट के बाद अगर हमारा ई आता है, तो हम वहाँ पे क्या, उसका साउंड क्या निकलता है, ई का साउंड क्या निकलता है, ए, ओके। यहाँ पे जैसे ए और ए हमारा वोवेल है, उसके बाद हमारा ये कॉन्सोनेंट है, पी, उसके बाद अगर हमारा ई आता है, ए के बाद कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट के बाद अगर हमारा ई आता है, तो ए और ई का साउंड क्या निकलता है, ए, ओके। ऐसे देखते हैं, ए प, ए प, एप, ओके। देखो यहाँ पे ए और ई का साउंड क्या निकला, ए, ठीक है। और ये मिड में हमारा क्या है, पी, ए प, एप, ओके। ऐसे ही नेक्स्ट देखते हैं, ये हमारा जी, ए, जी का साउंड क्या होता है, ज, ओके। यहाँ पे भी आप लोग देख रहे हैं, ए के बाद क्या है, कॉन्सोनेंट है, और कॉन्सोनेंट के बाद क्या है, ई, राइट। ए के बाद कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट आफ्टर, जस्ट आफ्टर ई, सो इसका साउंड क्या निकलेगा, ए और ई का साउंड क्या निकलेगा, ए, ओके। ग ए ट, ओके, ग ए ट, गेट। देखिए यहाँ पे ग ए और ई का साउंड क्या निकला, ए, ग ए ट, गेट। ऐसे ही हम नेक्स्ट देखते हैं, क
ए और ए है, ए आपका वोवेल, उसके बाद में ये क्या है, कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट के बाद ये आपका ई, जस्ट कॉन्सोनेंट आफ्टर क्या है, ई, तो हम इसका साउंड क्या बोलते हैं, ए, ओके। क ए क, क, इसका साउंड ए क, ओके। केक, देखिए यहाँ पे क ए और ई का साउंड क्या निकलता है, ए, के क, केक, राइट। अगेन रीड करते हैं, अ प, ए प, एप, गे ग ए ट, गेट, गेट, राइट, ग ए ट, गेट, क ए क, केक, ओके। होप आप लोगों को ये जितने भी मैंने साउंड्स रीड करवाए आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आप लोग ऐसे ही वर्ड्स की रीडिंग करोगे, ओके। जैसे मैंने आपको साउंड निकाल के बताया, जैसे बी का साउंड ब, ए का अ, टी का ट, बैट, ब ए ट, बैट। ऐसे ही आप लोग घर पे रीडिंग करोगे, ओके। थैंक यू।